किसी फ्लाइट में एक मेजर रोल प्ले करते हैं कैबिन क्रू या एयर होस्टेस। अगर आपने इस फील्ड के अंदर अपना करियर बनाना है तो कैसे बना सकते हो? इसके लिए 12th के बाद आपको जो कुछ प्रोफेशनल कोर्सेज मिलते हैं जो आप कर सकते हो। यहाँ पे अगर मैं डिप्लोमा कोर्सेज का बात करूं तो आप जो है सर्टिफिकेशन डिप्लोमा कोर्सेज कर सकते हो जिसका ड्यूरेशन 6 मंथ से 1 ईयर का रहता है एंड फील्ड को कोई भी ज्वाइन कर सकता है। सेकंड, अगर प्रोफेशनल डिग्रीज का बात करूं तो इसके अंदर आप जो है BSM CT का डिग्री जो कर सकते हैं, उसके बाद भी आप इस फील्ड के अंदर जा सकते हैं। कोर्स का ड्यूरेशन 4 इयर्स का रहता है। थर्ड, आप जो है BSc ट्रैवल एंड टूरिज्म कर सकते हो, उसके बाद आप इस फील्ड के अंदर जा सकते हैं। एंड द फोर्थ ऑप्शन, ग्रेजुएशन आपका किसी भी स्ट्रीम से हो, आप जो है MBA MSc ट्रैवल एंड टूरिज्म कर सकते हैं, उसके बाद भी आप इस फील्ड को ज्वाइन कर सकते हैं। इसी टाइप की और वीडियोस के लिए डू फॉलो मी।